Hello students, welcome to Study with E-Learning. And today the topic we are going to discuss is the structure of tRNA. tRNA means transfer RNA. तो transfer RNA जो है smallest RNA, तीनों RNA में से सबसे छोटा RNA है ये, और ये transfer करता है amino acids को. Amino acids को according to codon on mRNA यही लेकर आता है. तो we call it transfer RNA. Why? Because it transfers amino acids for protein synthesis. इसका एक नाम और है, वो है soluble RNA. We call it soluble RNA also. Why do we call it soluble RNA? Because it is soluble in 1 mL solution of sodium chloride. इसमें ये soluble है. इसलिए इसका नाम soluble RNA भी है. And this is the smallest of the three RNAs. Smallest है क्योंकि इसमें 73 से लेकर 93 तक न्यूक्लियोटाइड्स हो सकते हैं. ये सबसे छोटा साइज है RNA के लिए, सबसे कम न्यूक्लियोटाइड्स है. And this RNA, usually we study the clover leaf model of this RNA. ये clover leaf model है. अब एक RNA है, तो RNA is always single stranded. Okay? कैसे run करता है? 5'-3'. Okay? But this doesn't look like a single stranded RNA. इसका क्या reason है? कि इस RNA में कुछ loops बन रहे हैं. Why these loops are formed? These loops are present because of some abnormal bases. कुछ यहाँ पर होने चाहिए, वो चार bases. कौन कौन से? Adenine, uracil, guanine and cytosine, जो कि RNA में होने चाहिए. But in addition to these four nitrogenous bases, there are some abnormal bases also. एक abnormality तो इसमें ये है कि इस loop में यहाँ पर thymine भी है. इसको हम यहाँ पर ribothymine बोल देंगे, because it's a part of RNA. RNA में thymine है. Usually it should not be there, but यहाँ पर है. और साथ में यहाँ पे एक pseudo uridine भी है, तो इस वजह से इसमें क्या formation हो जाती है? It forms loops. तो here loops are formed. बाकी जो है ये folding हो गई, इसकी एक special type की folding है. Due to this folding, it forms loops and thus looks like a double stranded RNA. यहाँ पर ये जो बंदा है, ये bonds form हो रहे हैं. These bonds are formed because of presence of complementary bases. यहाँ पर complementary bases हैं, they are forming bonds. Okay, bonds form करने से ये यहाँ से double stranded हो जाता है बीच-बीच में से. देखिए, and then it forms loops also. तो ये जो double stranded बन रहा है, इसको हम बुलाते हैं stem. Okay, और यहाँ पर these are the loops. तो three loops and three stems and a small variable arm. ये है इसका basic structure. Now, first let me tell you एक चीज और है यहाँ पर. क्या चीज है? कि 5' से 3' को run करना चाहिए. तो this is the 5' end. It always starts with a G. Guanine यहाँ पर है, and then it goes like this. Clover leaf बना रही है क्योंकि clover leaf की भी three leaflets होते हैं, तो it resembles that. Then this is 3' end. 3' end पर एक special sequence है, that is CCA. CCA. I'm reading it from the 5' end. That's why I call it CCA. नहीं तो मैं ACC भी बुला सकती हूँ अगर मैं इसको 3' end से पढ़ती हूँ तो. और यहाँ पर functional group OH, which is a characteristic feature of 3' end. हर न्यूक्लियोटाइड, हर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन के 3' end पर ये OH ग्रुप होगा ही. सो दिस इज द 3' end. ओके, और ये तीन यहाँ पर बेसेस ऐसे एक्सपोज्ड हैं. ओके, सो 3' end इज दैट एंड वेयर अमाइनो एसिड्स बाइंड. यहाँ पर आकर अमाइनो एसिड्स बाइंड करते हैं. ठीक है, एंड एज वी हैव हाउ मेनी टाइप्स ऑफ अमाइनो एसिड्स? वी हैव 20 टाइप्स. 20 टाइप्स ऑफ अमाइनो एसिड्स हैं जो प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं. तो क्या 20 टाइप्स के ही टीआरएनए होंगे? नो, टीआरएनए आर मच मोर देन द नंबर ऑफ अमाइनो एसिड्स. क्यों?
याद करो हमने पढ़ा है अबाउट कोडोन्स, हाउ मेनी कोडोन्स, जेनेटिक कोड पढ़ा हमने, वी हैव रेड दैट 61 कोडोन्स कोड फॉर अमाइनो एसिड्स. तो एटलीस्ट 61 डिफरेंट टीआरएनएज होनी चाहिए, बट देर आर नो टीआरएनएज फॉर स्टॉप कोडोन्स. स्टॉप कोडोन्स के लिए कोई टीआरएनए नहीं है जो स्टॉप कोडोन्स को रीड कर पाए. काम क्या करता है टीआरएनए, कोडोन को एमआरएनए के ऊपर जो कोडोन है उसको रीड करता है, और दूसरा काम अमाइनो एसिड्स को ट्रांसफर करता है, मींस अमाइनो एसिड्स को लेकर आता है और राइबोसोम में ट्रांसफर कर देता है फॉर सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स. प्रोटीन्स कैसे बनेंगे, अमाइनो एसिड्स की चेन से. तो 61 कोडोन्स है, तो देयर शुड बी एटलीस्ट 61 टीआरएनएस, डिफरेंट टीआरएनएस टू रीड ईच कोडोन. ओके, एंड देयर आर नो टीआरएनएस फॉर स्टॉप कोडोन. देयर आर 3 स्टॉप कोडोन्स एंड फॉर दीस स्टॉप कोडोन्स देयर आर नो टीआरएनएस. कोई टीआरएनएस स्टॉप कोडोन को रीड करने के लिए नहीं है. ठीक है, अब ये तो हो गया साइट. दिस 3-end इज द साइट वेयर अमाइनो एसिड अटैचेस. सो हम 3-end इसको बोल सकते हैं, दिस इज द अमाइनो एसिड बाइंडिंग साइट, इंपॉर्टेंट साइट हो गया ये. ओके, द सेकेंड इंपॉर्टेंट साइट इज दिस. ये क्या है, दिस इज एंटीकोडोन. यहां पर एक कोडोन होता है which is complementary to the sequence on mRNA. mRNA के ऊपर जो codons है उनका complementary. तो इसको हम codon नहीं बोल के हम इसको बोल देते हैं anticodon. So this is anticodon loop. Okay, anticodon loop. Here the anticodon. यहाँ पर कुछ ऐसे 3 bases होंगे. इस loop में there are 7 बेसिस, बस 7 में से ये जो 3 हैं, दे आर मेकिंग एन एंटीकोडोन ऑफ कोडोन ऑन एमआरएनए. आपने पढ़ा है एमआरएनए पे जो कोडोन्स हैं, दे आर ट्रिपलेट एंड एंटीकोडोन इज आल्सो अ ट्रिपलेट सीक्वेंस. अब सपोज कोडोन कहां पर प्रेजेंट होगा, कोडोन इज फाउंड ऑन एमआरएनए. इफ द कोडोन ऑन एमआरएनए इज से यू यू यू, देन the anticodon on tRNA will be complementary to it. क्या हो जाएगा, it will be A A A. So there are anticodons for 61 codons. लेकिन जो 3 stop codons हैं उनके लिए, क्योंकि anticodon ही नहीं है उनके लिए, कोई tRNA नहीं है, so there are no anticodons. So anticodons are for 61 codons. तो जो mRNA पे codon है उसके लिए anticodon tRNA पर मिलेगा. And these will temporarily bond with each other at the time of protein synthesis. सिर्फ temporary bonding होगी, इसलिए complementary है. और जो codon, यहाँ पर codon है mRNA पर, you know, codons are for amino acids. तो mRNA पर codon और tRNA पर anticodon, complementary to that. Codon के according ही tRNA अपने साथ यहाँ पर अमाइनो एसिड बाइंडिंग साइट पर अमाइनो एसिड अटैच करेगा. ठीक है, एंड देन व्हाट इज लेफ्ट, वेरी इंपॉर्टेंट एंटीकोडोन लूप. ठीक है, दूसरी बात यहाँ पर ये जो लूप है, इस लूप का काम है राइबोसोम के साथ tRNA को अटैच करना. सो वी कैन कॉल इट राइबोसोम अटैचिंग लूप. ओके, can call it, this loop is ribosome attachment loop. Okay, so it has got another name, but right now we are not going to discuss that. ये वाला loop जो है, इसका काम है कि इसके ऊपर एक enzyme आकर attach होगा जो अमाइनो एसिड की टीआरएनए के ऊपर अटैचमेंट में हेल्प करता है. दैट एंजाइम इज नोन एज अमाइनो एसाइल सिंथेस. तो अमाइनो एसाइल सिंथेस एंजाइम यहां अटैच होगा, तो अमाइनो एसाइल सिंथेस अटैचमेंट लूप हो गया है दिस वन.
एंड दिस इज अ वेरिएबल आर्म. वेरिएबल आर्म इट इज वेरिएबल सीक्वेंस वेरिएबल है. डिफरेंट डीआरएनएज में, कुछ डीआरएनएज में ये मिसिंग भी हो सकता है, एब्सेंट भी हो सकता है. ठीक है. नाउ द टीआरएनए द मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर आर दिस दिस लूप एंटीकोडन लूप एंड द अमाइनो एसिड बाइंडिंग साइट जो कि 3' पे बाइंड हो रहा है. ठीक है. नाउ लेट्स मूव ओवर टू द फंक्शंस ऑफ दिस टीआरएनए. सो मेन फंक्शंस आर टू. अब किसी ने फंक्शन पूछे तो वही दो हैं, लेकिन इन्हीं फंक्शंस की वजह से इनको इसको एक नाम और मिला हुआ है. और टीआरएनए को हम बोलते हैं क्या, इट इज आल्सो कॉल्ड अडैप्टर मॉलिक्यूल. एक साइंटिस्ट थे फ्रांसिस क्रिक. फ्रांसिस क्रिक द नेम यू हैव हर्ड is the same scientist who gave the double helical model along with James Watson. वही same scientist है. उन्होंने इसको बोला कि ये adapter molecule है tRNA. Why he called it adapter molecule? Because it performs two functions. दो काम कर रहा है ये. और ये दो काम क्या है? Number one, it reads the genetic code. It reads the कोडेड लैंग्वेज ऑफ एमआरएनए. ओके, लैंग्वेज ऑन एमआरएनए मींस इट कैन डीकोड द, ये टीआरएनए है जो उस लैंग्वेज को, कोडेड लैंग्वेज को डीकोड कर सकता है, उसको समझ सकता है, उसको पढ़ सकता है. इट रीड्स द कोडेड लैंग्वेज ऑन एमआरएनए. इट डीकोड्स द लैंग्वेज कोडोन ऑन एमआरएनए. और दूसरा काम जो ये कर रहा है वो ये है कि अकॉर्डिंग टू दैट कोडोन्स दैट कोडेड लैंग्वेज इट ब्रिंग्स अमाइनो एसिड्स. सो ये इसका दूसरा काम है दैट इट ब्रिंग्स अमाइनो एसिड्स फॉर प्रोटीन सिंथेसिस. तो ये कोडोन को रीड भी कर रहा है, कोडेड लैंग्वेज को पढ़ भी पा रहा है, और दूसरा उसके अकॉर्डिंग वो अमाइनो एसिड्स को लेकर भी आ रहा है. ओके, सो दीज आर द टू फंक्शंस इट इज परफॉर्मिंग एंड बिकॉज ऑफ दीज टू फंक्शंस इट वाज नेम्ड एन अडैप्टर मॉलिक्यूल बाय फ्रांसिस क्रिक. ओके, तो ये है टीआरएनए का क्लोवरलीफ मॉडल. और Why is it called adapter molecule? और adapter molecule इसको किसने बोला था? ये सारा तो हम next lecture में पढ़ेंगे translation, protein synthesis के बारे में. Okay? So thanks for watching and do subscribe and like the channel. Thank you.